हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक अगेन टू आवर चैनल के फॉर लाइफ। तो मैं आपके सामने आज लेकर आई हूँ एक छोटी सी रेमेडी। आई होप कि आप सब लाइक करोगे और अगर किसी के लिए ये यूज़फुल हो तो आप आगे भी फॉरवर्ड कर सकते हैं किसी को। तो ये है करंट पीरियड जो चल रहा है, वायरसेस वगैरह का जो टाइम चल रहा है उसके लिए है। कफ़ एंड कोल्ड की ये रेमेडी है। और ये जो हमारे किचन में इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनसे ही बनी है। हमें चाहिए एप्पल साइडर विनेगर। तो आप ट्राई करें ऑर्गेनिक विनेगर इसमें यूज़ करने का, क्योंकि ऑर्गेनिक चीज़ें बहुत गुड होती है। तो जैसे ही आपको लगता है कि आपका गला थोड़ा ठीक नहीं फील कर रहा है तो आपको क्या करना है, 2 टेबलस्पून आपको एप्पल साइडर विनेगर का लेना है और उसको डालना है 1 ग्लास वाटर में। तो वो ल्यूक वार्म वाटर होना चाहिए और उसके साथ आप रेगुलर 2 टाइम 3 टाइम जितना टाइम भी हो सके आप गार्गल करें। तो वैसे तो आपने सबने पहले ट्राई करा ही होगा, आप सॉल्टेड वाटर का गार्गल करते ही होगे, लेकिन अगर आप इसमें एप्पल साइडर विनेगर का डालो तो आपको बहुत फ़ायदा होगा इससे। तो अगर बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है आपको तो खांसी में आपके लिए ये बहुत कारगर है। आप 1 टीस्पून ऑफ एप्पल साइडर विनेगर ले सकते हो गर्म पानी के साथ। तो ये रेमेडी मैंने रिसेंटली ट्राई करी और मेरे लिए ये यूज़फुल हुई, तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ भी शेयर करूं और अगर आपको लगता है आप किसी और के साथ भी फॉरवर्ड कर सकते हो। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। टेक केयर, बाय बाय।